भारतीय वेद महोत्सव 2022 में प्रभु इच्छा से हियान बिरला को मंच से शिव स्तुति प्रस्तुत करने का अवसर प्राप्त हुआ। स्तुति के दौरान माननीय सांसद महोदय शंकर लालवानी जी द्वारा उपहार प्रदान किया गया। हियान बिरला द्वारा शिव स्तुति अवश्य देखे। बच्चे का नाम बताएंगे? शिवम पिंदल स्वने प्रभा मणि प्रभा तमद्दमतुम प्रमद्रव दलि दलि मलमुते मदांत स्टुरस्टुरत वदुद्धरि यमेदुर नोविनोदमद्भुत विवतुदु भर्तरि। बाल हट के आगे किसी की नहीं चलिए, मीडिया वालों को ही शांति रखनी होगी। हियान बिरला जब तक पूरा श्लोक पूरा स्तोत्र पूरा नहीं करेंगे मानेंगे नहीं। बोलने दीजिए इन्हें।